अस्सलाम वालेकुम मेरे YouTube फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोग मेरे वीडियोस को बहुत अच्छे से देखते हैं। आप लोग के व्यूज़ मुझे व्यूज़ अच्छे आ रहे हैं, मेरी वीडियो देखी जा रही हैं, आप लोग के कमेंट्स बहुत अच्छे आ रहे हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। और बाकी ये कि आप लोग रोज़े कैसे जा रहे हैं, उम्मीद है रोज़े अच्छे से जा रहे होंगे। गर्मी भी पाकिस्तान में बहुत पड़ रही है, हमारे पास भी आज दूसरा दिन है, गर्मी पड़ रही है। और अल्लाह का शुक्र अदा करें कि हर हाल में जैसे भी हालात मौसम हो, अच्छी सेहत के साथ तमाम लोग खुश रहिए। अभी हम जनाब जब बना रहे हैं कुछ 2 रेसिपीज़ बना रहे थे, तो मैं सोचा आपके साथ शेयर किया जाए। तो दिखाते हैं आज की वीडियो किस बारे में है। वैसे तो आप लोग बहुत ज़हीन हैं, आप लोग थंबनेल से अंदाज़ा लगा लेते हैं कि देखिए जी चिकन कौरमा बन रहा है और ये बन रही है मसूर की दाल। ठीक है, तो मैंने इनके ऊपर से ढक्कन इसलिए उतारे हैं कि मैं आप लोगों को कुछ दिखा सकूँ, मतलब तो ये मसूर की दाल में सिर्फ हमने इसको उबली हुई बनाएंगे, मतलब इसमें हमने गरम मसाला, लाल मिर्च, नमक, हल्दी और थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया और इसको उबाला जा रहा है। ठीक है, ये उबली भी बनेगी। ये है इसका थिकर, इसके ऊपर हल्का सा, और ये है जनाब कौरमा, चिकन कौरमा बन रहा है। ये प्याज भून के, इसमें टमाटर नहीं डाला गया क्योंकि फिर साला जो है खट्टा होने का खर्चा होता है, मतलब साला हमारा वैसे भी ख़त्म हुए थे। इसमें हमने ये डाले मसाले, ये लाल मिर्च, हल्दी, धनिया पाउडर, गरम मसाला, नमक एंड ज़ीरा पाउडर, काली मिर्च, हरी मिर्च और क्या है, दैट्स इट। तो ये है जनाब हमारा इसके अंदर मसाला, और इसमें चिकन जो है वो बन रहा है। तो इसमें इसको भुना जाएगा अच्छी तरह, और इसी भुनी में ही ये बनेगा, और इसी भुनी में ही भुना वही उतारेंगे इसको, क्योंकि शहरी में इसको खाना होता है रोटी के साथ। तो शोरबे वाला हमारे घर में कम खाया जाता है ज़रा। तो उम्मीद है कि आप लोग को ये रेसिपी अच्छी लगेंगी और यम्मी लगेंगी। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, ये देखें जनाब, अभी ये कौरमा बन रहा है, ये चिकन का कौरमा। इसमें मैंने थोड़ा पानी डाला है और ये मसूर की दाल बन रही है। तो ये पानी चढ़ा हुआ है जी मटर पुलाव के लिए। तो ये है हमारी आज की रेसिपीज। आपको पता है रमज़ान शरीफ में जैसे खाने बना के पहले से रख दिए जाते हैं सहरी के लिए भी। हमारी जो लाइफ इतनी बिजी होती है यहाँ पे, तो हम लोग को टाइम नहीं मिलता है, तो हम लोग 2-3 खाने बना के जो है वो रख देते हैं। फिर रात को जो है सहरी में सुबह रोटियाँ पराठे बनाते हैं, और अगर किसी ने सीरियल खाना है तो वो सीरियल ले लेता है, या किसी ने अगर ब्रेड लेना है तो वो ब्रेड ले लेता है। तो इस तरह मतलब जो है हल्के से नाश्ता रखते हैं, दही खाते हैं साथ में, बच्चे सुबह चाय होती है, जिसने चाय पीनी, चाय तो कोई भी नहीं पी रहा मेरे ख्याल में। तो बहरहाल ये जनाब खाने बन रहे हैं। मैं कहता चले आप लोग साथ ये रेसिपीज शेयर किए जाएं। और किचन की इस वक्त हालत इतनी बुरी हो रखी है, मैं आप लोगों को क्या बताऊं, इसलिए मैं आप लोगों को किचन ही दिखा रहा हूँ इस वक्त। तो आई होप कि आप लोगों को बुरा नहीं लगेगा। और मैं आज यूजुअली आप लोगों से बातें करता हूँ, तो इस वक्त मैं घर में कुछ लोगों के साथ में हूँ, और लाइक आपको पता है, यू नो। तो एनीवे, तो मेरे रिजवान भाई जो है ना, मेरे बहुत अच्छी, मेरे तमाम फ्रेंड मेरी वीडियो बहुत रेगुलरली देखते हैं, मगर जब रिजवान भाई को जब देखते होंगे ना, तो उनको ज़रूर हंसी आती होगी। तो वो मैं जब ज्वेलरी में जॉब करता था, तो वो मुझे कहते तुम यू नो बहुत बोलते हो, तो वो मेरा मजाक उड़ाया करते थे। और अभी भी वो मेरी वीडियोस देखते हैं, मैं उनको बहुत मिस करता हूँ। बस भाई के आने की वजह से उनके काम, सब लोगों को जॉब पे छोड़ना, घर की मसरूफियत इतनी मेरी बढ़ गई हैं कि मैं अपने किसी भी दोस्त से, मुबीन है या फिर ये अपने रिजवान भाई हैं, या हमारे वार्ड के जितने भी फ्रेंड्स हैं, मेरे बट फैमिली मेरी फ्रेंड्स हैं, मुबीन है, ताशी है, फरहान, या किसी से भी मेरी बात नहीं हो रही। मैं सही बताऊँ ना, मैं क्यों झूठ बोलूँ, मेरी किसी से कोई बात नहीं होती है, और मैं हम सब दोस्तों से शर्मिंदा हूँ, मैं क्या कह सकता हूँ। तो आप लोग ये है कि आप लोगों की मोहब्बत है कि आप लोग अभी भी मेरा साथ देते हैं, मेरी वीडियोस देखते हैं बाकायदगी के साथ और खुश होके, और मुझे उस पर मैसेज भी भेजते हैं, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। और मुझे पता है एक लम्बे के लिए मैं दुखी भी होता हूँ कि हमने इतना अच्छा वक्त गुजारा है साथ में। तो दुखी इसलिए होता हूँ कि यार याद आती है फ्रेंड्स की, मगर बस क्या करें, हर बंदा जो है वो कहता है ना कि अपनी मसरूफियत में इतना बिजी है। असल में हम ही बिजी हो गए, सही बताऊँ ना, मैं कोई भी हर बंदा काम कर रहा है, मगर मैं कुछ ज़्यादा ही बिजी हो गया। और मतलब मैं अपने आप को, मैं खुद ही मेरी सुस्ती कह लें आप, मेरी खुद सुस्ती भी है, कुछ नाइली कह लें, कुछ सुस्ती कह लें। एनीवे, तो चलते हैं, आपको दिखाते हैं फाइनल वर्जन फॉर माई खाने की। ठीक है, अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, ये देखिए जनाब, ये मेरी दाल बनी है, मसूर की दाल। इसमें मैंने जीरे का और लहसुन का तड़का बना के डाला है, एंड
ये है मटर पुलाव, इतने अच्छे देखें। ये है जनाब चिकन का सालन, शोरबे वाला, हल्का सा उतारा मैंने। मेरे भाई साहब कहते हम शोरबे वाला खाएंगे तो हमने शोरबा उतारा थोड़ा सा। तो ये है जनाब हमारा आज का खाना, 2 दिन तो ये खाएंगे तकरीबन। फ्रेंड्स ये देखें, मैं हूँ शेफ आरफीन इजाज आपकी खिदमत में, और इतना मैस फैला हुआ है इस वक्त किचन में, आप सोच भी नहीं सकते। तो अभी मैं किचन नहीं दिखा सकता आपको। इट लुक्स सो बैड। चले, अपनी दुआओं में मोहब्बतों में याद रखिएगा। और ये सिंपल रेसिपीज थी, हर जगह बनती हैं। और फिर ऐनक पहने भी मैंने, वो लगता है जैसे ऐनक गया ना, उसके ऊपर गिलासी आती है तो फिर वो बंदा अजीब सा लग रहा होता है। एनीवे, तो मैंने आपको पूरा रेसिपी दिखाई। जैसे फरहान भाई बोलते हैं मुझे कि आरफीन भाई आप अपनी पूरी रेसिपी को शो किया करें। तो बाज़ वक़्त क्या होता है कि कभी कभी दिल कर ही जाता है फॉलो करने का किसी का, तो मज़ा आता है। तो मेरे जितने भी नए पुराने फ्रेंड्स जितने भी हैं, मैं आप लोगों से दिल से बहुत इज्जत करता हूँ, दिल से मोहब्बत करता हूँ मैं आप लोगों के साथ। और जब मैं आप लोगों के मैसेज देता हूँ मुझे बहुत खुशी होती है, बेहद खुशी होती है। और अपनी दुआओं में, अपनी मोहब्बतों में मेरी याद रखिए। देखिए, वीडियो को देखिए या ना देखिए, मगर सब्सक्राइब जरूर किया कीजिए। और वीडियो को तो कम 3 मिनट का जरूर देखा कीजिए, उसके साथ टाइमिंग खराब हो जाती है। बहुत से लोगों ने मेरी वीडियोस देखी, मैं इतना हैरान हो रहा था, बड़ा अच्छे व्यूज जा रहे हैं। और लालच नहीं करना चाहिए किसी भी हालत में, खुश रहना चाहिए और मजे मजे के खाने खाने चाहिए। अपनी दुआओं में, अपनी मोहब्बतों में याद रखिए। और माय फ्रेंड्स, इफ यू आर न्यू, डोंट लीव माय चैनल विदाउट सब्सक्राइब माय चैनल। थैंक यू फॉर योर सपोर्ट फॉर माय चैनल, फॉर मी, एंड आई होप यू गाइज एंजॉयिंग माय वीडियोस। सो माय किचन इज काइंड ऑफ वेरी बैड राइट नाउ, इज लाइक डिजास्टर. I'm not trying to showing anything because it's very dirty. All the parts are everywhere. I need to wash them like after like few minutes, and then we will be okay. So thank you for my support, and I hope I made chicken curry today, and green peas pulao, the rice, and lentils. Like I don't know what they call it, but it's a yellow lentils. It's very delicious. And I saute with the garlic and cumin seeds. It's so delicious. Anyway, thank you so much for watching my videos, and I really appreciate it for your effort for working with me. And I mean, you are working with me because you are watching my videos. So thank you so much. I appreciate it. अपनी दुआओं में, अपनी मोहब्बतों में याद रखिए। अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान जिंदाबाद।